ऑपरेशन करुचु एवं 2-3 जगह घड़िया पड़ी गोटा है बौलांगठी गोटा है खंडतार एवं गोटा है भुआसुड़ी ठाकुराणी पाखे गदाधरपुर पंचायत ये 3टी जगह टे डेंजर अच्छी जहाँ को आम पूरा नजर रखीचु सकाळु एंटायर एडमिनिस्ट्रेशन बीडीओ तहसीलदार सब कलेक्टर एवं आम जलसेचन विभाग समस्ते मो सहित आम से सरजमीन देखीचु जहाँ बर्तमान ह्यूमानली पॉसिबल जोटा मनुष्य द्वारा हो पार से कार्यक्रम आम चालू रखीचु।